हेलो दोस्तों, आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे ब्रीथिफाई नेचुरल्स के अमेजिंग प्रोडक्ट की, जो स्पेशली बनाए गए हैं आपकी ब्रीथिंग और नेजल हेल्थ के लिए। चलिए देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। सबसे पहले है ये ब्रीथिफाई का ऑक्सी बूस्ट आर्क ड्रॉप्स। ये ड्रॉप्स लंग्स को स्ट्रॉन्ग बनाते हैं, थ्रोट इरिटेशन और कफ से रिलीफ देते हैं और ब्रीथिंग को इजी बनाते हैं। अगला प्रोडक्ट है ब्रीथिफाई स्नूज। नोज बंद हो तो इंस्टेंटली रिलीफ देता है और इसके मिंथॉल और पुदीना आपके माइंड को रिलैक्स करके बेटर स्लीप पे हेल्प करते हैं। फिर आता है ब्रीथिफाई क्लींस। ये नेजल ब्लॉक को क्लियर करता है और ऑरेंज और पेपरमेंट मूड को फ्रेश और एनर्जेटिक बनाते हैं। ये है ब्रीथिफाई का नेजल ड्रॉप। ड्राई या इरिटेशन नोज के लिए परफेक्ट है। तुलसी और अजवाइन का नेचुरल प्रॉपर्टीज नोज को जर्म से प्रोटेक्ट करते हैं। और लास्ट में है ये ब्रीथिफाई का नेजल स्प्रे, जो एलर्जी या साइनस की वजह से बंद नाक को इंस्टेंटली ओपन करता है। पेपरमेंट और यूकेलिप्टस से कूलिंग और फ्रेश फील देता है। तो दोस्तों, ये थे ब्रीथिफाई नेचुरल्स के 5 सुपर यूजफुल प्रोडक्ट, जो आपकी डेली ब्रीथिंग और नेजल हेल्थ को बेटर बनाते हैं। और आप प्रोडक्ट को ऑफिशियल वेबसाइट breathifynatural.com से इजीली ऑर्डर भी कर सकते हैं।